अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है तासिर खान। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिससे आप लोग वायरल साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपनी वीडियोस में लगा सकते हो। अगर आप चाहे तो मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो डाउनलोड कैसे करें और अपनी वीडियोस में इस्तेमाल कैसे करें। तो टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हम मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करें और सर्च बार में लिख के कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स। अच्छा दोस्तों, तो आप लोग इस ऐप पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने इंस्टॉल का बटन शो होगा। तो आप लोग जस्ट इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो कुछ ही देर में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप जस्ट ओपन पर क्लिक करेंगे। ओपन करने के बाद आप लोगों के सामने एक एस इंटरफेस शो होगा। तो आप यहाँ सारे साउंड इफेक्ट्स देख सकते हो। तो आप लोगों को ये भी नज़र आ रहा है कि हर साउंड इफेक्ट्स में दो ऑप्शन है, एक है डाउनलोड और दूसरा है प्ले। तो आप लोग डाउनलोड वाले ऑप्शन से डाउनलोड कर सकते हो और प्ले वाले ऑप्शन से आप लोग इस इफेक्ट्स को सुन सकते हो। आप जिसको डाउनलोड करना चाहते हो तो आप लोग जस्ट डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो ये साउंड इफेक्ट्स आप लोगों की मेमोरी में डाउनलोड हो जाएगा। तो आप लोगों की मेमोरी में डाउनलोड हो जाएगा। और खुशी की बात यह है कि आप लोग इस साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने से पहले सुन भी सकते हैं। और सुनने के लिए आप लोग जस्ट प्ले पर क्लिक करेंगे। मिसाल के तौर पर इन्वेस्टिगेशन, रिवाइंड, मूवी साउंड इफेक्ट, नॉफ, Nope. स्लेफ, फंच, अलर्ट। इसके अलावा आप लोग इस ऐप में बहुत सारे साउंड इफेक्ट देख सकते हो। आखिरी बात, आप लोग जब इसको डाउनलोड करें तो आप लोग फाइल्स को ओपन करें। फाइल्स को फाइल मैनेजर भी कहते हैं। और डाउनलोड वाले फोल्डर को ओपन करें। ये देख मेरे दोस्त, डाउनलोड हो चुकी है। तो ये है वो ऐप जिससे आप लोग वायरल साउंड इफेक्ट्स सुन सकते हो। आप लोग इस ऐप से ये फायदा उठा सकते हो। इसके अलावा आप लोग बहुत सारे एप्लीकेशन से या फिर वेबसाइट से भी फायदा उठा सकते हो। मिसाल के तौर पर जेफ्लेक। Murder on call with the 5-9. 20 years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline. Bodies fucking sadder than every night.